हे गाइस, तो सर्दियों में ठंड लगना बहुत ही आम बात है, जिससे आपको खांसी ज़ुकाम बहुत जल्दी हो जाता है। तो उसके लिए हम घरेलू उपाय करेंगे। यहाँ मैंने 5 लौंग ली हैं, उसकी डबल 10 काली मिर्च ली हैं और 1 चम्मच करीब मैंने अजवाइन लिया है। इसको हम अच्छे से भून लेंगे। भूनने के बाद हम इसको एक जार में डाल लेंगे, कूटन में। कूटन में डालने के बाद इसको हम अच्छे से पाउडर फॉर्म में बना लेंगे। बच्चों को भी दे सकते हैं और बड़े भी इसको आराम से ले सकते हैं। पाउडर फॉर्म बन गया है। अब इसमें हम थोड़ी सी हल्दी डालेंगे, 1 चुटकी करीब, और 1 फुल टेबल स्पून हम इसमें डालेंगे हनी। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो बच्चों को देना है तो आप हाफ स्पून दे सकते हैं, बड़े इसको 1 स्पून ले सकते हैं। इससे आपकी खांसी 2 दिन में बहुत जल्दी आपको आराम मिल जाएगा। वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।